अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आई एम योर होस्ट अहमद हसन, यूर वाचिंग डेली प्राइस आइडिया यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हमने इब्रार सुल्तान भाई के लिए एक पीसी रेडी किया है जो कि जिनका तल्लुक कोहाड़ से है। इन्होंने हमसे एक पीसी रेडी करवाया जो कि 77,000 का इनका बजट था और इसके अंदर हमने 3 TB की हार्ड यूज़ किया है, 5 4 जनरेशन का प्रोसेसर यूज़ किया है, HT1 मदरबोर्ड है, 1 to 8 SSD है। इसके अलावा इसके अंदर हमने RX 5500 FT का कार्ड यूज़ किया है। अगर आप भी कोई इस तरह की बिल्ड चाहते हैं तो फ़ौरन रब्ता करें। और इसके अलावा पूरे पाकिस्तान में कैश ऑन डिलीवरी अवेलेबल है। बाइक का 10% एडवांस है, बाकी रिमेनिंग कैश ऑन डिलीवरी है। तो अगर आप भी कोई इस तरह की बिल्ड चाहते हैं तो फ़ौरन रब्ता करके बाय करें। पूरे पाकिस्तान में कैश ऑन डिलीवरी अवेलेबल है और अल्हम्दुलिल्लाह ये पूरा पीसी आपने बाइक के लिए रेडी किया है, आप भी बनवा सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम।